अभी आप जिस छोटे से किंगफिशर पक्षी को देख रहे हैं, उसी ने जापान की बुलेट ट्रेन को विकसित करने में मदद की है। जब जापान की बुलेट ट्रेन किसी सुरंग से निकलती थी तो उससे बहुत तेज आवाज होती थी, लेकिन फिर जापान के वैज्ञानिकों ने इस पक्षी को ध्यान से देखा। उन्होंने पाया कि जब यह पक्षी मछली पकड़ने के लिए पानी में गोता लगाता है तो कोई आवाज नहीं होती। इसी से प्रेरित होकर बुलेट ट्रेन का नया डिजाइन तैयार किया गया और आप यकीन नहीं करेंगे, यह तरीका काम आ गया। अब बुलेट ट्रेन सुरंग से निकलते समय कोई शोर नहीं करता और साथ ही इसकी गति भी पहले से तेज हो गई है।